चलिए दोस्तों, हम सीखते हैं IRCTC से आपको ट्रेन टिकट कैसे बुक करें। तो इसके लिए कोई IRCTC का वेबसाइट में गूगल पे जाना नहीं चाहिए। एक सॉफ्टवेयर है, आपको मिल जाएगा, देख लीजिए। वो सॉफ्टवेयर है, आपको देख सकते हैं। तो हम इसमें जाता है, तो उसमें ट्रेन टिकट में जाता है, जो आपको देख सकते हैं ट्रेन टिकट। तो हम इसमें जाता है, इसमें हमको यूज़र ID पूछ रहा है, वो हमारा यूज़र नेम है। तो आपको अगर यूज़र ID नहीं है, लॉगिन पासवर्ड नहीं है, तो इसमें आप लॉगिन इसमें आप यूज़र ID बना सकता है। अगर आपको यूज़र ID कैसा बनाना है, तो इसके लिए मैं एक वीडियो बनाऊंगा, आप देख सकते हैं हमारे चैनल पे। तो नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा इसके लिए IRCTC की यूज़र ID कैसे बनाए। अगर आपके पास IRCTC यूज़र ID है, अगर आप गूगल पे जाके IRCTC वेबसाइट में जाके टिकट बुक करते हैं, तो अभी आप यहाँ से बुक कर सकते हैं। देखिए, हम इसको पिन डाल देता हूँ। डालने का तो हमको जो फॉर्म है 2 है, हम इसमें कहाँ से जाना है हमको टाइप करना है। कोटेम, इसमें है जागीर रोड, वो टाइप करना है JID जागीर रोड। अभी हमको आज जाना है तो इसमें, कल जाना है तो इसमें, अगर हमको इसका बाद जाना है तो इसमें जाना चाहिए। तो जाने के बाद हमको देख सकते हैं जनवरी 25। तो मैं 4 ट्रेन में करता हूँ, अभी देख लीजिए। इसमें आ रहा है कि आपको टाइम, आप कितना टाइम में ट्रेन पकड़ेंगे, अगर आपको कितना टाइम में ट्रेन को छोड़ देंगे, कितना टाइम चाहिए ट्रैवल के लिए। 64 आवर्स 47 मिनट। तो आपको यहाँ पे जाना है। अगर स्लीपर AC सेकेंड AC, तो हमको स्लीपर में जाना है। आप देख सकते हैं इसमें अभी 50 सीट अवेलेबल है। तो हम बुक नाउ पर जाता हूँ। आप देख सकते हैं इसमें 8 पैसेंजर। अगर आपको छोटा बच्चा है 5 साल के नीचे, तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो GST डिटेल्स चाहिए, तो ये सब अगर आप डाल सकते हैं। अगर आपको पहले से ऐड कर रखा है तो इसमें जाना है। सबको सबसे ऊपर देख सकते हैं ये। अगर आपको ऐड करके रखना है तो आप पहले से इसमें जाकर ऐड करके रख सकते हैं, देख लीजिए। इसमें आप ऐड कर सकते हैं। तो हम अभी चलते पैसेंजर, पैसेंजर में जाता हूँ। तो मैंने नाम पहला कॉपी कर लिया था, तो मैं इसमें नाम प्रेस कर देता हूँ। ये नाम प्रेस कर दिया। अब इसमें जो नीचे आ रहा है हमारा उम्र कितना है, तो डाल देता हूँ 38। आपको अभी सिलेक्ट करना है, आपको आदमी है ना वो आते हैं, तो हमको कोई भी फीमेल सेलेक्ट करना है। तो हम फीमेल सेलेक्ट कर दिया। तो आप इसमें मतलब सीट कौन सा चाहिए आपको देख लीजिए, ये नीचे का। अगर आपको चाहिए कोई भी चलेगा, तो इसमें आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको लोअर का, मिडिल का, साइड लोअर, साइड ऊपर, तो आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने नीचे का कर देता हूँ। आपको इसमें इंडिया तो ऑलरेडी सेलेक्ट रहेगा। अगर आपको दूसरा सेलेक्ट करना है तो इसमें आप जाके सेलेक्ट कर सकते हैं, देख सकते हैं। अगर दूसरा सेलेक्ट करना है तो कर सकते हैं। मैं इंडिया कर देता हूँ। तो अभी डाउन करता हूँ। अभी हम जाता है मोबाइल नंबर, इसमें देख सकते हैं आप। मोबाइल नंबर ऑलरेडी मेरा आया है। अगर आपको चेंज करना है तो इसमें चेंज भी कर सकते हैं। तो मैंने बुक टिकट में जाता हूँ। इसमें देख सकते हैं मेरा जो आया नहीं है। इसमें आपको क्या इंश्योरेंस चाहिए क्या नहीं चाहिए, तो मैंने इसमें नो पर क्लिक करता हूँ। हमको इंश्योरेंस नहीं चाहिए, तो बुक टिकट पे करता हूँ। देख लीजिए, ये जो आपको आया है, एक कैप्चा डालना है। तो कैप्चा में डाल देता हूँ यहाँ पे। UNB। तो मैं जाता हूँ प्रोसीड टू पेमेंट। अभी हमको किस तरफ से करना है, हमको देखिए ऑप्शन आया है इसमें। तो हमको जाना है
भीम यूपीआई पे करना है। अगर हमको हम फ़ोन पे करने वाला है तो आप देख सकते हैं फ़ोन पे आया है। आप कोई भी कर सकते हैं, देख लीजिए पेटीएम, मेकमनी, ये सब कुछ भी कर सकते हैं। अगर पेटीएम में जाएंगे तो इसमें आपको नेट बैंकिंग का, डेबिट कार्ड का सब मिल जाएंगे, पेटीएम से मिल जाएंगे। तो मैं फ़ोन पे में करना चाहता हूँ, तो मैं फ़ोन पे कर देता हूँ। तो मेरा फ़ोन पे का नंबर है तो उधर आ गया। तो मैं सेंड OTP करता हूँ। तो मेरा OTP आएगा कि तो OTP आ चुका है 52789। लॉगिन करता हूँ। तो लॉगिन करने के बाद आया हमको, देख लीजिए इसमें हमको मिलेगा 25 रुपये कैशबैक। तो हमको पे करता हूँ। कुछ टाइम ले, हमारा फ़ोन पे में एक मैसेज आया, फ़ोन पे जो एप्लीकेशन है इसमें एक मैसेज आया। तो हम जाता हूँ फ़ोन पे एप्लीकेशन पे, देख सकते हैं फ़ोन पे एप्लीकेशन में एक मैसेज आया है। वो देख सकते हैं आपको ऑटोमेटिक इसमें, आप देख सकते हैं इसमें ऊपर में जो दोस्तों आया है, देख लीजिए इसमें आया है। तो हम इसमें क्लिक करता हूँ, वो देख लीजिए आया है। तो इसमें पे करता हूँ। हमको 25 रुपये कैशबैक मिला, यहाँ पे भी देख रहा है। तो पे कर देता हूँ। अभी हमको जो फ़ोन पे का जो पिन है हम इसमें डाल देता हूँ। देख सकते हैं सक्सेसफुल हो गया, हमारा मैसेज भी आ गया, IRCTC से हमको पैसा कट के लेके गया। तो आप इस तरह से टिकट बुक कर सकते हैं। अभी हम जाते हैं हमारा वेबसाइट में, देख लीजिए उधर भी सक्सेसफुल है जो हमारा एप्लीकेशन है IRCTC का। देख सकते हैं मेरा टिकट बुक हो चुका है, आपको सीट नंबर भी मिल गया। देख सकते हैं सीट नंबर जो आया, देख लीजिए दोस्तों। ये आपका नाम है, आपका उम्र कितना है, और हमको S9 डबल नंबर है और 18 नंबर है सीट। तो ये टिकट बुक करने का तरीका, तो आप सीख सकते हैं। अगर आपको कुछ सवाल है तो हम हमारे चैनल पर कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। हम कोई भी सवाल का जवाब देने के लिए तैयार है। कुछ भी पूछे इंटरनेट के बारे में, मतलब इंटरनेट मोबाइल के बारे में कुछ भी पूछे, हम इसका सवाल का जवाब ज़रूर देंगे। तो आज के लिए इतना ही है। तो अगर हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं रोज़ाना आपके लिए ऐसा वीडियो लेकर आता हूँ। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।